इधर जाने आने में प्रॉब्लम होता है? बहुत प्रॉब्लम होता हाँ, ये तो पूरा व्यवस्था कर रखा है जान लेने का। सरकार का जान लेने का काम नहीं होता है, जान बचाने का काम होता है। हम लोग टैक्स भरते हैं, टैक्स क्या भरते हैं? यही दिन देखने के लिए। अक्सर गिट्टी और बालू देखते होंगे, बिछाकर प्लेन किया जाता है रोलर से। कहीं देखे हैं कि बोरा में मिट्टी भर के? ये तो जानलेवा रोड बना है, ग्रामीण है, उसके लिए तो पता है कि चलो भाई इस जगह खतरनाक है। अगर कहीं दूरी दवा से कोई भी लोग आते हैं, उसके लिए अगर नहीं पता है उसके लिए खतरनाक है। देख, क्या कहिएगा ऐसे ठेकेदार के बारे में? आप लोग को तो पैर तोड़वाने का पक्का ठान लिया सरकार ने। एकदम ने ठान लिया, प्यारे ना है, बुलेट से चलते हैं, वजन गाड़ी है, हो सकता है शरीर की पिक्चर सोच लीजिए, हो सकता है। ऐसा ही बना हुआ है, एकदम बिल्कुल गलत बना हुआ है। अगर ये दिक्कत रोड पर कहीं देखें आज तक पूरे भारत में चलते होंगे कि रोड टूटा हुआ रोड पे बालू में बोरा में मिट्टी भर के डाला जाता है। ये सब ठेकेदार माल मार लिया।